सर्वप्रथम कमल शंकराव काले एजुकेशन सोसाइटी के संस्थापक स्वर्गीय शंकराव जी काले साहब और स्वर्गीय सुशीलामाई काले इनकी प्रतिमा को विनम्र अभिवादन आदरणीय व्यासपीठ विद्यालय के प्रधानाचार्य जी मान्य श्री नोन शेख जी माध्यमिक विभाग की पर्यवेक्षिका शेर मैडम जी प्राथमिक विभाग के पर्यवेक्षक श्री आरव सर जी सभी उपस्थित अध्यापक अध्यापिकाएं और मेरे प्रिय छात्र मित्रों आज चौदह फरवरी अर्थात मातृ पितृ पूजन दिवस है माता पिता भगवान की ओर से मेरा सबसे कीमती उपहार है हमें अपने माता पिता का सम्मान करना चाहिए माता पिता वह है जो जीवन के हर चरण में हमारा समर्थन करते हैं और हमें सही दिशा में ले जाने का प्रयास करते हैं हमारे माता पिता हमारे सर्वप्रथम गुरु होते हैं माता पिता का प्यार बिना शर्त मिलता है और उनकी उपस्थिति हमें दुनिया में भाग्यशाली व्यक्ति के रूप में महसूस करती है हर समय हमारी खुशी और सफलता की वे कामना करते हैं जीवन में आने वाली हर मुसीबतों में वे हमारा साथ देते हैं हमें अपने माता पिता में ही भगवान को देखना चाहिए तथा तो उनकी सेवा करनी चाहिए हमारे माता पिता हम पर तो संस्कार करते हैं क्या सही है क्या गलत है बड़ों का आदर करना छोटों से प्यार करना एक दूसरे की मदद करना हमेशा सच बोलना बुरी आदतों का त्याग करना इन बातों को हमें जीवन भर भूलना नहीं चाहिए माता पिता कठोर परिश्रम करके अपने बच्चों को पढ़ाते हैं, उनके मन में यही विचार होता है कि शिक्षा के जो अवसर उन्हें नहीं मिले वे अपने बच्चों को मिले माता पिता के बिना हमारे जीवन का कोई अर्थ नहीं होता अगर भगवान के बाद दूसरा स्थान किसी को दिया जाता है तो वह हमारे माता पिता को ही दिया जाता है वे हमें बोलना सिखाते चलना सिखाते वे सोचते हैं कि उनके जीवन में जो कठिनाइयाँ मुसीबत आई है वह अपने बच्चों के जीवन में ना आए हमारे माता पिता हमसे बहुत प्यार करते हैं दुनिया का सब सुख वे अपने बच्चों को देने का प्रयास करते हैं भले ही हम कितने भी बड़े क्यों न हो जाए और माता पिता को हमेशा हमारी ही चिंता है हमारे जीवन में आने वाली हर मुसीबतों को वे अपने ऊपर लेते हैं जीवन की किसी भी बड़ी से बड़ी कठिनाइयों को हम अपने माता पिता के आशीर्वादों से ही दूर कर सकते हैं। वे हमारी सभी इच्छाएं जरूरतें पूरी करते हैं हमें माता पिता का आदर करना चाहिए उनकी आज्ञाओं का पालन करना चाहिए उन्हें हमसे जो अपेक्षाएं इच्छाएं उठी है उन्हें, उन्हें पूरा करना चाहिए अंत में मैं माता पिता पर कुछ कौन प्रस्तुत करना चाहता हूँ माता पिता है भगवान समान कभी ना करो उनका अपमान नहीं चाहते वे तुमसे धन नहीं चाहते है वे तुमसे धन तुम्हारा चाहते है वे कल्याण सदा करे उनका आदर जिनकी कहलाते हो तुम संतान जो बड़ा बढ़ाते हैं पाल पोष कर उनका मानो तुम एहसान देखो ना हो वे तो उन्हें तुम सदा सुखी यहाँ पर अनेक विद्यार्थी सातावास में रहते हैं और वे अपने माता पिता से दूर रहते हैं लेकिन हमारे विद्यालय के प्रधानचारी जी इस बात पर ध्यान देते हैं कि इन सभी बच्चों को माता पिता का प्यार मिले वे माता पिता से दूर रहे इस प्रकार की भावना उनके मन में न आए इसलिए माध्यू पूजन की हो या अनेक प्रकार के कार्यक्रमों का यहाँ पर आयोजन किया जाता है यहाँ पर मुझे सहयोजकों ने अपने विचार व्यक्त करने का अवसर दिया इसलिए मैं सहयोजकों को बहुत बहुत धन्यवाद देता हूँ धन्यवाद जय त्यांना पाहिलंय आम्ही त्यांना जोरदार काळ्या सर्व हाऊस हो मास्टर साठी धन्यवाद यानंतर मी पुन्हा एका श्री चव्हाण सरांना विनंती करते की आणखी एक सुंदरसे गीत या ठिकाणी सादर करावे <ण्णाँगा>

ऐकावेसे वाटेल असा सुरेल आवाज आपल्या क्वायर ग्रुपचा एकदा जोरदार टाळ्या चव्हाण सरांसाठी व त्यांच्या गायन वृंदासाठी वडिलांचे अश्रू तुमच्या समोर वाहू देऊ नका नाही तर देव तुम्हाला जीवनभर रडवेल वडील म्हणजे आपल्या जीवनातलं एक असं व्यक्तिमत्व आहे की ते कोणत्याही मापात मोजता येणार नाही आईची जागा कोणीही घेऊ शकत नाही पण बाप तो बापच असतो आईच्या पायाखाली स्वर्ग आहे पण बाप त्या स्वर्गाचे दरवाजे असतो बाप मग तो शिक्षित असो वा अडाणी ज्याला सुद्धा कल्याण करण्याची काळजी असते तुम्ही झाल्याशिवाय हो बापाला चैन पडत नाही इसलिए माता पिता की सेवा में अर्पण जो आपल्या कर देता आहे सही भाव में वह व्यक्ती स्वर्ग यही पा लेता है यानंतर मी अशी डंगोळीस सरांना या ठिकाणी आमंत्रित करते त्यांनी अगदी दोनच मिनिटात आई वडिलांप्रती आपले विचार व्यक्त करायचे आहेत प्रेजेंट ओवर हियर रिस्पेक्टेड प्रिंसिपल सर मिस्टर नोट से बोल द सुपरवाइजर सलर मैडम मिस्टर आरव सर टीचर्स एंड माय डियर स्टूडेंट सुरन टुडे वी हैव गैदर हियर टू सेलिब्रेट वेरी स्पेशल डे दैट इज मातृ पितृ पूजन दिवस मदर फादर वर्शिप डे डिअर फ्रेंड देर इज वन संस्कृत कोट सर्व तीर्थमयी माता सर्व देव देवमय सर्व देर इज मराठी संस्कृत श्लोक आईच्या पायामध्ये सर्व तीर्थ असतात आणि आपले जे वडील असतात यामध्ये सर्व देवता वास करत असतात इन ह्युमन लाईफ पॅरेंट्स हू इंट्रोड्यूस स्पिरिच्युअल लाईफ हॅव अ रिस्पेक्टेबल प्लेस पॅरेंट्स आर द प्रायमरी टीचर ऑफ दिअर्ड माय डिअर फ्रेंड्स देर इज व एक्झाम्पल ऑफ भक्त कुंडली ही यूज टू सर्व हीज पॅरेंट्स इन द विलेज ऑफ पंढरपूर लॉर्ड कृष्णा वु नॉट सर्व हिज पेरेंट्स डूरिंग चाइल्डहूड रिग्रेटेड दी लॉर्ड कृष्णा कैम्प फॉम कर्नाटका टू महाराष्ट्र इन द फॉर्म्स ऑफ पांडुर टू मीज द डिवटी पुंडलिक हू आर सर्विंग हिज पेरेंट्स वेन लॉर्ड पांडुरू पुंडलिकाज होम पुंडलिका सॉ दैट वॉड वंट ऑफ हिम एट हीच थ्रो बिहड एंड तुकार उभे केले बीटलाशी करे पुंद्या मातला से मातालाशी करे पुंद्या मातला से मातालाशी साखर <स्थाँगी> सातूर दीता मागे विरता वीट ऐ साखर सातूर दीट मागे विरतावी अरे कुंड्या मातला मातलासी माती खरे कुंड्या मातला, मातला, सी, मातला सी। ही वाज व्हेरी आपी सोड माझ्या आता हरूच पाना आई तुझ्या पुढे ही माझी बथा कशाला जेव्हा तुझ्यामुळे या जन्माचा आला मी पाय धुळ घेतो जेव्हा तुझी ज, पुरा जराशी माझी लना करेशा बनते प्रयाग प्रयाजक नाउड एट प्रयागराज राज देर इज कुंभ मेला इज गोइंग ऑन मिलेज ऑफ पीपल विजिटेड देर टू देर दे आर हरी टू टेक बाथ इन दैट प्लेस बट इन रियलिटी There is no need to go Prayag and Kashi We are We can find our We can find our Prayag and Kashi At the feet of our parents At the feet of our parents <laughs> Once we by our parents There is no need to take place from No need to ब्लेसिंग फ्रॉम आदर वन दे ब्लेस इट इज अ ग्रेट ब्लेसिंग फ्रॉम दे थँक्यू ऑफ यू थँक्यू व्हेरी मच माझ्या पावताच पाहना आई तुझ्या पुढे आई माझी बथा कशाला जेव्हा तुझ्यामुळे या जन्माचा आला मी पाय धुळे घेतो जेव्हा तुझी पुरा जराशी माझी ललाट रेषा बनते प्रयाग काशी नाव डेट प्रयागराज देर इज इज इस ऑन मिलेस ऑफ पीपल विजिटर दे Hurry to take bath in that place. But in reality, there is no need to go prayag and kashi. We we can find our we can find our prayag and kashi at the feet of our parents, at the feet of our parents. Bless by our parents, there is no need to take blessings, no need to blessing from others. Once they bless us, it is a great blessing from the Stay blessed, happy mother, father, mother, father. Day. thank you all of you. Thank you very much. A clap, boys.